पुराने से पुराने खांसी होगी सिर्फ 2 खुराक में कम, जब आप ये काढ़ा बनाकर आप पिएंगे। तो चलिए दोस्तों, इस काढ़ा को हम बनाना शुरू करते हैं। बहुत ही आसान तरीका है ये काढ़ा बनाने का और झटपट में आप ये काढ़ा बनाकर पी लेंगे। बस 2 खुराक में पुराने से पुराने खांसी जुकाम खत्म हो जाएंगे। तो मैं भारती कुमारी, हमारे चैनल मिथिला भारती किचन में आप सभी का स्वागत है। कैसे हैं आप सभी लोग? तो चलिए दोस्तों, इस रेसिपी को हम फटाफट से बनाना शुरू करते हैं। तो सबसे पहले हमने यहाँ पर लिए हैं तुलसी का पत्ता। तुलसी के पत्ता तो हर किसी के घर में अवेलेबल रहते हैं और ये बहुत ही जल्दी मिल भी जाते हैं। तो सबसे पहले हम तुलसी पत्ता को लिए हैं और इनको हम बीन लेंगे। कहीं कहीं पर कीड़े वगैरह भी लग जाते हैं तो उनको हम साफ़ कर लेंगे। तो सारे तुलसी पत्तों को हम इस तरह से बीन लेंगे ताकि जो भी कीड़े मकोड़े इसमें लगे हो वो हमें मिल जाए। तो उनको हम निकाल देंगे। साथ ही में आपको अगर ये पत्ता मिल जाए, सिंघार बोलते हैं कई जगह हर सिंघार बोलते हैं, कई जगह परिजात भी बोलते हैं। तो इनका पत्ता अगर आपको मिल जाए तो आप इनका पत्ता भी ले लीजिएगा। हमारे पास तो पेड़ है लेकिन अभी पत्ता मुझे नहीं मिला तो मैं इनका पत्ता स्किप कर दिए हैं। अगर आपको इनका पत्ता मिल जाए तो आप इनका पत्ता 8 से 10 ले लीजिएगा और उनको भी अच्छे से साफ़ कर लीजिएगा। तो तुलसी पत्ता को हमने बीन लिए हैं। अब चलते हैं, इनको हम अच्छे से वॉश कर लेते हैं क्योंकि धूल मिट्टी पड़ जाते हैं। तो इनको हमने 2-3 बार पानी से वॉश कर लिए हैं और इसी जगह पर आप हर सिंघार के पत्ता को भी वॉश करके रख लीजिएगा। और यहाँ पर हम ले रहे हैं अदरक। तो अदरक हमने लिए हैं 1 इंच से थोड़ा बड़ा टुकड़ा है। और यहाँ पर हमने मरीच लिए हैं। तो मरीच हमने 10 से 15 दाना करीब लिए हैं। इनको हम अच्छे से कूट लेंगे। और सबसे पहले यहाँ पर हम रख देते हैं पानी। तो पानी हमने यहाँ पर लिए हैं 2.5 गिलास। 2 गिलास हमने पानी डाल दिए हैं, आधा गिलास पानी और डालेंगे। तो टोटल पानी हमने 2.5 गिलास डाले हैं। आप अपने हिसाब से अपने परिवार के अकॉर्डिंग बना सकते हैं। 2.5 गिलास पानी में हम सारे तुलसी पत्तों को डाल देंगे। यहीं पर हर सिंघार के पत्ता आप ले रहे हैं तो उनको भी डाल दीजिएगा। साथ ही में दोनों पत्तों को डाल दीजिए। अब इसमें हम डालेंगे अदरक लिए थे और मरीच, उनको कूट कर। तो सबसे पहले यहाँ पर हम हल्दी डाल दिए हैं। अगर आपके पास कच्चा वाला हल्दी है तो आप उनको कूट कर डालिएगा। जैसे अदरक को कूट कर डालेंगे उसी तरह से कच्चे वाले हल्दी को डालिएगा। अगर कच्चे वाले हल्दी नहीं मिल रहे हैं तो आप पाउडर वाले भी यूज कर सकते हैं, लेकिन हर समय कच्चे वाले हल्दी नहीं मिलते हैं तो हम पाउडर वाले ही यूज कर लेते हैं। हल्दी डालने के बाद डाल दिए हैं मरीच और अदरक। इनको हम दरदरा सा कूट करके डाले हैं। और यहाँ पर डाल दिए हैं सेंधा नमक। स्वाद अनुसार हमने सेंधा नमक डाल दिए हैं। अभी आँच को हमने तेज रखे हैं। तेज आंच पर 1 उबाल आने देंगे। तो ये देख सकते हैं 1 उबाल आ गए हैं। अब हम आँच को पूरा धीमा कर देंगे और धीमा आँच पर इनको हम पकने के लिए छोड़ देंगे। तो यहाँ पर हमने 2.5 गिलास पानी डाले हैं। तो इनको हम पकाकर 1.25 गिलास पानी करेंगे। तो जब 1.25 गिलास पानी हो जाएंगे उसके बाद हम गैस को बंद करेंगे। तो इनको हम छोड़ देते हैं अभी अच्छे से पकने के लिए। तो यहाँ पर आप देख सकते हैं 1.25 गिलास करीब पानी हो गए हैं। बर्तन से ही पता चल जाता है जितना जितना ये जलते जाते हैं और इस बर्तन में चेन लगते जाते हैं। तो यहाँ पर आप देख सकते हैं बर्तन में लगे हैं, वहाँ से हम पानी डाले हैं और ये जलकर एकदम पूरा नीचे आ गए हैं। तो अब हम गैस को बंद कर लेंगे। गैस बंद करने के बाद इनको हम तुरंत ही छान लेंगे क्योंकि गर्मा गर्म पीने से ही फायदे करते हैं। तो इनको हम तुरंत ही छान लेंगे। तो यहाँ पर हमने 1 गिलास में छाने हैं तो 1 गिलास हमने छान लिए हैं और थोड़ा बहुत इसमें बचे हैं, आप देख सकते हैं। तो इनको हम साइड कर लेंगे। अगर आप दोबारा पीना चाहते हैं तो इसी में आप पानी डाल दीजिए, थोड़ी सी हल्दी पाउडर, मरीच पाउडर और अदरक कूट कर डाल दीजिए और फिर से इनको पकाकर पी लीजिए। तो चलिए दोस्तों, अब हम इन काढ़ा को पीने का तरीका बताते हैं। तो सबसे पहले हमने यहाँ पर चाय पीने वाला कप लिए हैं, आप गिलास में भी पी सकते हैं। और यहाँ पर हम इस कप में डाल दिए हैं देसी गाय का घी। अगर जिनको घी नहीं पसंद है वो स्किप भी कर सकते हैं। तो यहाँ पर आप देख सकते हैं 1 कप में हम घी नहीं डाले हैं। और यहाँ पर घी डालने के बाद हम इसमें
डाल देंगे, जो काढ़ा हमने गिलास में छान करके रखे थे उनको। और लीजिए, पीने के लिए काढ़ा तैयार है। आप इसे गर्मा गर्म ही पीजिए, तभी फायदे करेंगे। तो दोस्तों, आप लोगों को ये काढ़ा की रेसिपी कैसी लगी? अगर हमारी ये रेसिपी आप लोगों को पसंद आई हो तो वीडियो को लाइक करें, शेयर करें, चैनल को सब्सक्राइब करें। मिलते हैं अगले वीडियो।